आज हम लोग बात करेंगे डॉर्नियर विमान के बारे में, जिसे मैन्युफैक्चर किया जा रहा है हमारे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। ये एक ट्विन टर्बो प्रोप यूटिलिटी एयरक्राफ्ट है, जिसको सबसे पहले डिजाइन और मैन्युफैक्चर किया था डॉर्नियर GmbH ने, जो कि एक जर्मन कंपनी है। और उसने 1980 में कई विमान प्रोड्यूस किए। फिर उसके बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इस विमान का प्रोडक्शन लाइसेंस परचेज कर लिया और कानपुर में कई विमान बनाए। वैसे इस नए विमान में कई परिवर्तन भी किया गया है, जैसे कि 5 ब्लेड प्रोपेलर, ग्लास कॉकपिट और इसके रेंज को भी बढ़ाया गया है। और वर्तमान में अभी हमारे एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड इस विमान को यूज कर रही है। इसके साथ ही इस विमान को हम लोग मल्टीपर्पज के लिए भी यूज में ले सकते हैं, जैसे कि एयर टैक्सी ऑपरेशन हो, कोस्ट गार्ड ड्यूटीज हो या फिर मैरीटाइम सर्विलांस हो। इसी वजह से सरकार इसे उड़ान परियोजना के लिए अच्छे ऑप्शन के रूप में देख रही है, जहां पर आम आदमी कम दाम में फ्लाई कर सकता है। इसके साथ ही हम लोगों ने इस विमान को श्रीलंका को गिफ्ट किया है, जिसके मदद से वो अपने समुद्री सीमा पर निगरानी रख सकता है। और इससे पहले हम लोग इस विमान को मालदीव, सेशल्स, मॉरिशस जैसे देशों को दे चुके हैं, जो कि हिंद महासागर में है।